19 तारिख दिन यहाँ रिलीज होची मु मो मोटरसाइकिल धरिकी फिल्म देखा जाऊँगी आपण भी आपणकर फेवरेट मोटरसाइकिल को धरी हॉल को आसतु फिल्म देखूँ फिल है हेक्टिक मैंने आम जो हेक्टिक काम करूँ एडिटा राति दिन काम चलता है ता भितर आम डायरेक्टर अश्विन फस जाइलु आम बहुत माने एंजॉय माने प्रति सीन प्रति डायलॉग रे आम हसुलु आम कौटी फिल होना आम एडिट करूँ कि परिश्रम करूँ आम लगुला जमी गोटे फिल्म देखला बेले आमको प्रति सीन फिल होता बेले कौन लोग बोर हो जाते एडिट कर सीन बारंबार बारंबार आम देखी देखी बोर होते हैं फास्ट टाइम मत फिल है कि मतलब बोर लगुनि मैंने मुझे एंजॉय करुँच एडिट सरी जाए भी सका उठिक मुझे सीन टाक आउे देखे तो कौटी टायर्ड फिल ना मजा लगे केतले फिल्म सरीगला आपन पाखु पलि आसला प्रति कौ टाइम मुझे जना पड़नी बहुत स्मूथली काम होगा आम जी एंजॉय करूँ आपण मैंने भी से एंजॉय करेंगे होप मैं आशा अच्छी कि आपण मैंने सेमती एंजॉय करेंगे आपको गोटे नुआ धरण सिनेमा तो केवे कहबेनी किंतु आपण हॉल रु पशिबा बाहर भितर आप प्रति मोमेंट आप एंजॉय मैंने आर पैसा असुल भाई आपको फिल हम आ खुशी लगे आ कांदे कम हसबे बेसी।